जब हम गाड़ी चला रहे होते हैं तो कंटिन्यू इंजन में क्या जा रहा होता है, फ्यूल। और इंजन को क्या पता कि आपको घर आ गया, आप गाड़ी रोकने वाले हैं, तो अपना फ्यूल ले लिया, चले आप गाड़ी रोकते हैं, समझ गए। आप जाते हैं तो इंजन में फ्यूल आता है, आग लग जाता है, तब तक आपका घर आ गया या गाड़ी आ गया, रोक देते। इंजन में कहता है पेट्रोल में इतना आग धैले क्या करें, खट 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 नहीं क्या कहता है, निकालता है, तो उसी को खट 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 आवाज सुनाई देता है, उसे नॉकिंग या अपस्फोटन कहते हैं। नॉकिंग या क्या कहते हैं, अपस्फोटन। ये मोटरसाइकिल में इजीली आप सुन सकते हैं, खट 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 क्या कहता है, अपस्फोटन। उससे इंजन खराब हो जाता है, उससे इंजन क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। लेकिन इंजन उसको बचाने के लिए उसमें टेट्रा इथाइल लेड मिला देते हैं, टेट्रा इथाइल लेड, इससे कि खटखटाहट कम हो जाती है। खटखटाहट क्या हो जाती है, कम हो जाती है, समझ में कि नहीं?